Okay, I think we've done it now. That's it. We might have done it. We may have done it. I don't know if we've done it. I have no idea if we've done it. We may have done it. I don't know. We may have done it. I don't know. We may have done it. I have never been this confused about getting a friend on. Kya hal hai aapka Zara, Sophia, kya hal hai? Hello, hello, aapko sabko meri awaaz aa rahi hai. Hi, Umair Shad, kya hal hai? Welcome back, guys. You guys are so amazing. How are you, Osama? I'm good. How are you? Hello again. Hello. Aap log, thank you for coming back. Thank you. Clap for me too, please. I'm so nervous to get Vinny on. I don't know how it is. Let's see then. Salakun Suma, kya hal hai aapka? Can you guys hear me? Hi, Sam. Thank you. Yes, it's okay, Shiru. Thanks, yaar. I appreciate it. I firstly just want to say thank you so much. You guys have come back. I know less of you guys come back and it's okay. Main numbers mein bilkul believe nahi karta. I believe the most important thing is jo log aaye wo unko thoda sa waqt mile hamare sath baatein karne ka aur thoda sa distract hone ka aur thoda sa ek positive light aur positive energy mein jaane ka. That's what I try to do. So I hope that we get to do that for you today. So Vinny is going through her mom's Instagram account. So auntie, thank you so much. You're very sweet. I hope this works. Let's see if she's on, guys. Let's see if she's on. She is on. Pipsy786. I mean, you can't even joke around with that name. It's just that Pipsy786. Auntie's just like, I'm not kidding around with this name. I'm going with this name. Yes! Ho gaya. So there was something wrong with the phone. Tumhari bahut badi jurat hai, Vinny. And I tumhari just showed... ye baar baar gir raha hai, isliye ki ammi ka phone hai, maine iski setting nahi ki hui kuch. Pata hai, main tumhe gaana ga... Main tumhe jab phone pe aaj pehle ga raha tha na, ab to main ye phir se gaunga. Jaana, zindagi se na jaana. Thodi der pehle main... ka ye... प्यार का ये खजाना लुटना जाए कहीं. Vinny, I'm so happy. How are you? I'm so sorry about this whole thing. Kept you waiting. I think that you are all worth the wait, Vinny. ऐसा हुआ क्या तुम्हारे फोन को? I don't know. Maybe मुझे अब लग रहा है कि शायद मैंने उसको कैमरा की परमिशन नहीं दी थी. शायद. ये मैं तुम्हें कह भी रहा था कि शुरू में कि तुमने कैमरा के टाइम एवर लाइव लाइक अ वीडियो ऑन इंस्टाग्राम बैड तो इससे मुझे ये चीजें करनी नहीं आती. हाँ, और तुम्हें ये हमेशा कभी भी तुम इतनी नॉन टेक्निकल नहीं थी. तुम बड़ी काफी टेक्निकल थी. मुझे याद है तुमने बड़े मेरे फोन ठीक किए. मैं बड़े तुमने मुझे बताया मैं शुरू तुम्हें टेक्स्ट नहीं करना आता. मैं वो काम करता हूँ लेकिन जो ये सोशल मीडिया वाली चीजें. Honestly, I did not know what a DM was till you told me. अपने हैंडल से संभाल. मुझे ना बोलो मेरा हैंडल क्या है. लव हैंडल्स होते थे अब नहीं है. एंड हाउ डे ही आस्क मी अबाउट माय लव हैंडल्स. मेरी यू आर लुकिंग अमेजिंग. हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह, यू आर लुकिंग अमेजिंग. दोबारा बोलो. मैं फिर से ऊंचा बोलना चाहूंगा. तुम्हें मेरा बोर्ड नजर आ रहा है, साइन लिखा हुआ, यू आर लुकिंग अमेजिंग वनीसा. So Vinny, उससे पहले कि मैं शुरू करूं, मैं तुम्हें पहले बता दूं कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी जब मैं तुम्हें पहली दिन मिला था. तुम्हें पता है तुम आपको मेरी बहन से मोहब्बत हुई थी. आपको कोई मैं तो थी जिसको जिसके थ्रू आप चाहते थे कि वो मोहब्बत. तुम्हारी बहन से मुझे बहुत सख्त मोहब्बत थी, तुम्हें याद है. मैं उसको खत लिखा करता था और जब when she was dating someone, मैं पूरी कोशिश करता था कि मैं किसी तरीके से उसे मार दूं. एक दफा तुम, मैं, आयशा और ना उसका मियां, हम लोग गाड़ी में तुम्हें जल्लो जा रहे थे एंड तुम मेरे साथ बैठी हुई थी और मैं कॉन्स्टेंटली कह रहा था मुझे उसका दरवाजा खोलने दे, नहीं मुझे उसको बाहर फेंकने दे, मैं उसको मारना चाहता हूं आज.
I remember that. मुझे बिल्कुल याद. तो आपको मुझसे बिल्कुल मोहब्बत नहीं थी, आपको उससे थी, तो मैं बाय डिफॉल्ट मुझसे हो गई. नहीं देखो, तुम मेरी ना वो थी, कॉन्फिडेंट थी. मैं तुम्हें हर चीज बता देता था. तुम को मैं एक्चुअली हर चीज आज तक मैं तुम्हें हर चीज बता देता हूँ. बिल्कुल. अगर अभी मैं बस मैं भूल गई, लेकिन एकदम मुझे याद आया. आज ये टीवी होता है, वो ब्रेक होती तो मैं आपको वो वाली तस्वीरें भी दिखाती. कल ही मैंने निकाली है, जिसमें वाकई आपसे पूछा जा सकता था कि आप शैम्पू कौन सा यूज करते हैं. बड़े थिक बाल हुआ करते थे मेरे, बड़े खुले और घने घने बाल होते थे. I mean, तुमने मुझे हर स्टेज पे देखा हुआ है, मैंने भी तुम्हें हर स्टेज पे देखा हुआ है. हाँ, मगर विनी देख, मैं क्या समझता हूँ कि तुम्हारी माशाल्लाह तुम्हें इतनी कामयाबी मिली. यू आर द मोस्ट रिकॉग्नाइज्ड फेस आई थिंक ऑफ आवर कंट्री व्हेन इट कम्स टू मॉडलिंग, टेलीविजन और एड्स. तुमने हजारों करोड़ों ब्रांड्स बनाए, हजारों करोड़ मैगजीन शुरू किए, मगर तुम्हारा ख्याल है कि तुम्हारी सक्सेस का राज क्या है? Why do people love you as much as they do? What do you think? I mean, obviously because of me. Obviously. और क्या हो सकता है? देखो, success I always have. मैंने हमेशा से कहा है कि शोहरत एक ऐसी चीज़ है जो if God is kind to you know. और शोहरत भी डिपेंड करता है कि किस किस्म की आपकी शोहरत है. और भी बहुत लोग फेमस हैं. सो इफ आईव एवर वांटेड टू बी, आईव नेवर वांटेड टू बी फेमस. ओके, सो काम या अदरवाइज इट्स अबाउट ऑनेस्टी मोर देन एनीथिंग एल्स. थिंक इस तरह की शक्लें ना बनाओ. अच्छा. मैं अभी मेरे आगे में वे... मेरी बेस्ट फ्रेंड विंचेंसो नहीं है, उसका भी वनीजा है. मैं तभी विंचेंसो को मैं निकालूंगा. हाँ, तो obviously you people you work with, आपका रवैया क्या है? I think it's your upbringing, how you've been brought up, basically. I think मैं तुम्हें बताऊँ क्या है? I think तुम्हारे क्या है? तुम non-threatening हो. तुम जब काम पे आती हो, तुम किसी को put down नहीं करती. तुम जब कोई काम कर रहे हो तो कॉम्पिटिशन में नहीं होती. जब तुम यू डोंट नॉन थ्रेटनिंग इन द वे दैट यू डोंट पुट पीपल इन अ स्पेस ऑफ फियर, यू मेक देम फील सेफ. मैंने हर चीज तुम्हारे बारे नोट किया. तो पता है विनी, जब तुम मैं हम लोग जब ट्रैवल किया करते थे, तो मैं आगे सब क्या कहूंगा कि तुम मेरे बड़ी हीरो थी. लेकिन मैं काफी चुड़ैल थी, इसलिए मैं तुम लोगों को कितना चलाती थी. तुम लोग हम सुस्त थे. आएंगे सुबह 6 बजे. नहीं, तुमसे मैंने बहुत कुछ सीखा. मैंने तुमसे सबसे पहले सीखा कि हर वक्त दिन का जो है वो जरूरी है. हर वक्त काम करते रहो और उठो और काम करो और पॉजिटिवली करो, सैर सपाटे भी करो, मगर और दूसरी चीज जो मैंने देखी है कि तुमने मुझे दिखाया कि हर बंदे के साथ एक जैसा सलूक करो. मैंने हम लोग, तुम्हें याद है एक दफा हम कहीं एक किसी जगह पे घुसने की कोशिश कर रहे थे और हमारे पास पैसे नहीं थे, याद है? हम लोग ग्रीस में थे, हम सारे, तो मैं, अतर शहजाद, तानिया शफी, कामी, और हम घुसने की कोशिश कर रहे थे कि हमें टिकट के पैसे नहीं थे. और तुमने कहा था तुम फिक्र ना करो, ऑल इट टेक्स इज बीइंग नाइस, यू बी नाइस टू समवन, हम घुस जाएंगे. और याद है हुआ क्या था? ये तो बहुत लंबी स्टोरी है, इनको भी जाने का बताने का टाइम नहीं है, लेकिन वाकई वो बहुत लंबी स्टोरी थी कि सुबह के 6 बजे एक बोट पे बैठे और वो बोट पे हम समझे हम 45 मिनट्स में कहीं पहुंचेंगे, लेकिन हम पहुंचे 6 घंटे, नहीं 8 घंटे. 8 घंटे बाद. 8 घंटे बाद ब्रो. अच्छा, मैं आपको जल्दी बता देता हूँ. हम लोग एक शो करने गए हुए थे, मैं, विनी, अतर शहजाद, कामी, तानिया शफी, और हम लोग सारे ग्रीस में रह रहे थे. एथेंस गए थे शो करने, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने, बहुत बड़े शो में. उसके बाद विनीजा के पास एक बड़ा सा मजा का आइडिया आया कि मेरी बात सुनो, यहाँ एक आइलैंड है, तुम्हें कभी सुना है? उसका नाम है मिकोनोस. मैंने कहा नहीं, मैंने तो नहीं कभी सुना. पेंडू तरीन हम लोग ऑब्वियसली लोग थे. और विनी कहती है हाँ, और मैंने कहा विनी हम लोग नहीं जा सकते, हमारा शो है 2 दिनों में, काम करना नहीं. कहती पागल हो गए, आए सैर सपाटे करने के लिए, 40 मिनट की तो छोटी सी बोट की राइड है. एनीवे विनी हमें ले गई पोर्ट पे. पोर्ट पे हम गए, वहां हमने लिए टिकट. जिसने टिकट खरीदी थी उसको पकड़ना है ना, कोई और टिकट खरीदने गया. कौन गया था? ओ, अतर शहजाद थे. कोई और उसने गया. आ गया थी. वाकई कहते हैं ना कि
ग्रीक में लिखा भाई, वो बाकी ग्रीक में लिखा था, तो हमें लैटिन में मिल क्या लिखा है। तो एनीवे हमने टिकट ले लिया। एनीवे लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, हम लोग इस बोट पे बैठ गए, हम लोग बोट के अंदर गए तो हमें हमें लगा कि हमारे टिकट बड़े सस्ते थे, $25 के लाइक कुछ था, मगर वहां उस वक्त बड़े सस्ते 25 यूरो भी नहीं था, 15 यूरो ऐसा कुछ था, बहुत ही सस्ता टिकट था और ये बहुत बड़ी सी बोट थी। तो मैंने विनी को कहा, विनी ये क्या लिखा हुआ इसके ऊपर, तो ऑब्वियसली ग्रीक में लिखा हुआ था। विनी ने कहा ऑब्वियसली ये हमें बाहर की सीटें होंगे, हम तो गरीब वाला टिकट ले लिया। तो हम सीधा ऊपर गए और जो बाहर के डेस्क होते हैं वहां बैठ गए, तपती हुई धूप, ये जुलाई का महीना है, तपती हुई धूप, और हम लोग वहां खड़े हो गए। अब विनी मैं सीटों के नीचे लेटे हुए धूप से बचने के लिए, हमारा एक जो दोस्त था नौमी कमर जो भी हमारे साथ था, वो एक साइड से सफेद जो नीचे लगा था, ऊपर से एक साइड से काला हो चुका था, यहां तक वो आधा सफेद आधा काला धूप से, और जिस तरह फिल्मों में होता है, जैसा फिल्मों में होता है। एनीवे तो विनी पर तुम आई, तुम अंदर गई बाथरूम और तुम वहां चीखती हो वापस आए कि उल्लू के कानों तुम्हें पता है हमारे टिकट पे क्या लिखा हुआ है, VIP, हमारे नीचे एयर कंडीशन की जगह है। हम वहां वापस भाग गए। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, हम 40 मिनट से हो गए, 2 घंटे से हो गए, 4 घंटे से हो गए, 8 घंटे, अब हम दुआएं मांग रहे हैं कि टाइटैनिक की तरह हम सिंक ना कर जाए, हम कहां जा रहे हैं। हम मिकोनोस पहुंच गए, मिकोनोस पहुंचे, उतरे और हम बिल्कुल आवाज आ रही है मेरी, मैं नजर आ रहा हूँ, तुम्हें नजर नहीं आ रहा? आवाज बहुत अच्छी आ रही है। हाँ, तुम्हारी भी बहुत अच्छी आ रही है, अल्लाह करे सबको और भी आ रही हो। एनीवे हुआ क्या बच्चों कि हम लोग वहां पहुंच गए, और वहां पहुंचे तो पता चला कि हमारे पास पैसे थे ही नहीं, हम लोग तो सिर्फ 40 मिनट की रोड के लिए आए थे, और अगली बोट जो वापस थी वो 2 दिन के लिए वापस नहीं जा रही थी। हम 2 दिन में किस तरह वहां सर्वाइव करें, याद है विनी? बिल्कुल याद है, बहुत याद है। हम रहे कहाँ थे? सब याद है। हम लोग के पास कोई होटल के पैसे नहीं थे, तो मैं विनी और अतशजाद और कामी, हम लोग चलते चलते हमने किसी झोपड़ी सी हट मिली बिल्कुल पहाड़ों के अंदर, उन्होंने हमें बेसिकली अपने स्टोर रूम के अंदर, क्या व्यू था उस जगह का, क्या व्यू था वैसे उस जगह का, और क्या वो हसीन आइलैंड था। आइलैंड के बारे में तो बताओ ना, आइलैंड के बारे में क्या, मैं आपके खाने के बारे में बताता हूँ। जो हमारे पास दिन पे सिर्फ 2 यूरो थे सब कुल मिला के, और 2 यूरो का एक वो रोल आता था कीमे वाला, और हम उसके 4 हिस्से करके थोड़ा थोड़ा खा के हम कहते थे हाँ बस ठीक है। मछली भी खाई, याद है वो मछली? बिल्कुल याद है, फुल समुंदर के साथ वो मछली खाई। बोट ट्रिप तो बहुत ही ज्यादा मेमोरेबल था, इसलिए कि फिर हम जब वापस एथेंस पहुंचे, फिर हमारी फ्लाइट तकरीबन में सोने वाली थी, रिमेम्बर? हाँ बिल्कुल याद है, राइटिंग नहीं तो आपको याद है कि आप क्या लेके आ रही थी हाथ में, और कि हम लोग क्यों जहाज में लेट गुजरे थे? आपने अपने लिए एक सिंक खरीदा था, एक बेसन खरीदा था जो हमने गोद में पकड़ा हुआ था, और जहाज में इस तरह वापस जा रहे थे। जी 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 जी, आपको अगर पता हो तो HSY जो है ये बहुत से और भी काम करते हैं, ये टाइप बेसन का भी करते हैं, हैंडल्स का भी, डिजाइनिंग, यू नो, यू ऑल एवरीथिंग, ही डज एवरीथिंग। नो नो, यू वर अमेजिंग, यू वर अमेजिंग, बट इट वाज लवली। डू यू मिस दैट टाइम विनी? डू यू मिस वो सिंपल देन? ऑफ कोर्स, आई मीन इंसान, आई थिंक मैं उस दिन के बारे में सोच ही रही थी कि सारे वो कहते थे, मैं कहती आई थिंक ये हर एक की ऐसी ही स्टोरी होती है। Talk to them, you know, अगर आप अभी माहीन खान से पूछें, he would tell us about her stories with that lot that she had, Bibi, Alia, उन लोगों के साथ। अभी वालों के साथ पूछोगे तो शायद maybe you have more stories about the newer girls, लेकिन yeah. I think ये था ना कि we all start time पे, हम सारे उस वक्त हम सारों ने करियर शुरू किया था, and times वैसे भी टेक्नोलॉजी कम थी,
यू नो तो सोशल मीडिया तो था ही नहीं उस जमाने में. डिजिटल वर्ल्ड वाजंट रियली इंट्रोड्यूस टू अस एट दैट टाइम. उस वक्त वाली तस्वीरें खींचती थी, एक्चुअल फोटोग्राफर होते थे, एक्चुअल डिजाइनर्स होते थे, जैसे आप थे स्कूल आए थे. You know, so the times were very different at that time. So इसलिए memory. I miss those times. हाँ, उस वक्त शोज भी ऐसे होते थे जिसे जो हम शो करने गए थे. I mean, we were a country. And, गए हम पोलैंड गए, वॉर्सो में हमने शो किया. So you know, the times were different. पूरी दुनिया का वक्त ही उस वक्त बहुत ज्यादा फर्क था. I think ये वो वक्त था जहाँ हम लोग सारे एक इंडस्ट्री बनाने की कोशिश कर रहे थे. इस वक्त हमारे अंदर वो एक सिंपलपन था. विनी, हमारे दोस्तियां थी. हमारी दोस्तियां इसलिए नहीं थी कि हम लोग क्या रिप्रेजेंट करते हैं, कितनी पावर है, कहाँ कौन सी पोजीशन है. वो दोस्तियां थी बिकॉज हम लोग सारे एक्चुअली एक दूसरे को पसंद करते थे. दोस्तियां थी वो, there was purity in that time. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. वो रिलेशनशिप्स डिफरेंट है ना. अब तो आपका प्रोफेशनल रिलेशनशिप है, वो हमारे प्रोफेशनल रिलेशनशिप नहीं था. वो ये होता था कि अच्छा शेरू मैं शो करने जा रही हूँ, कम ऑन यू ऑल्सो कम विद मी, यू नो, गोइंग समवेयर एंड यू अच्छा चलो मेरे साथ भी चलो. इट वाज बिकॉज़ हम दोस्तों के साथ काम करते थे, हम काम वालों के साथ हमने दोस्तियां नहीं की थी. अच्छा विनी मेरी बात सुनो, मुझसे फिर से रिकनेक्ट करो, तुम्हारा फंसा हुआ है. मैं तो 2 मिनट में वापस अभी बंद करके फिर से कराऊं.